अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज हम मौजूद हैं चैप्टर नंबर 12 का हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। न्यूमेरिकल नंबर 12.3 को हम सॉल्व कर लेते हैं। इसके क्वेश्चन को रीड करते हैं, इसका डाटा बनाते हैं। अ रेडियो स्टेशन ब्रॉडकास्ट एन एएम रेडियो वेव, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन बोलते हैं। एएम का मतलब है हमारे पास whose frequency is 1230 exponent 3 हर्ट्ज। तो हमें फ्रीक्वेंसी गिवन है जो कि 1230 एक्सपोनेंट 3 हर्ट्ज गिवन है। एंड एफएम रेडियो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, इसका मतलब है वेव हुज फ्रीक्वेंसी इज 91.9 एक्सपोनेंट 6 हर्ट्ज। यानी एक और फ्रीक्वेंसी गिवन है, इसको हम f1 बोल देते हैं, इसको हम f2 बोल देते हैं। ये हमें गिवन है 91.9 एंड एक्सपोनेंट 6 हर्ट्ज, इसका यूनिट हो गया हर्ट्ज। Find the distance between adjacent crust in each wave। तो ये वेव लेंथ है हमें, यानी हमें दोनों के लिए एक वेव लेंथ 1 मालूम करनी है और एक हमें वेव लेंथ लैम्डा 2 मालूम करनी है। एक एफएम रेडियो की मालूम करनी है और एक फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन रेडियो जो है एफएम रेडियो, इसकी मालूम करनी है। स्पीड ऑफ एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन एंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन रेडियो वेव इज बोथ की हमें वेलोसिटी जो है वो सेम गिवन है। हम इस तरह भी लिख सकते हैं v1 इक्वल टू v2 विच इज इक्वल्स टू 3 एक्सपोनेंट 10 सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो ये डाटा है, इसको देख लें आप अच्छी तरह। अब हम सॉल्यूशन में आते हैं इसके। तो सॉल्यूशन में हमें फॉर्मूला पता है v इक्वल्स टू एफ लैम्डा, हमें लैम्डा मालूम करना है। तो लैम्डा इक्वल्स टू v अपॉन एफ हो जाएगा, f जाकर यहाँ डिवाइड हो गया। फॉर लैम्डा 1 के लिए हम इसको v1 बोल देते हैं और लैम्डा 1 और f1। यहाँ पर हम इसकी वैल्यूज पुट करते हैं। v1 हमें गिवन है यहाँ पर फिक्स है जो कि 3 एक्सपोनेंट 10 डिवाइडेड बाय f1 की वैल्यू आपको गिवन है 1230 साथ ही एक्सपोनेंट 3। ओके नाउ सो हमने जब इसको 3 को डिवाइड किया 1230 से, तो ये हमारा रिजल्ट आया 0.00243 और एक्सपोनेंट ये आपके पास 10 है पावर इसकी, और ये 3 है जो कि डिवाइड में है, बेसिस सेम है तो पावर ऐड हो जाती है, लेकिन जब डिविजिबल में है तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। ये माइनस हो गया। अब उसके बाद आपके पास इसका रिजल्ट आया 0.00243 एक्सपोनेंट 7। तो ये एक्सपोनेंट 7 को हमने शिफ्ट कर लिया, तो ये पॉइंट आपके पास 7 टाइम्स आगे शिफ्ट कर जाएगा। 1 2 3 4 5 6 और कुछ नंबर नहीं है यहाँ डिजिट, 7 लास्ट डिजिट 0 आ जाएगा। तो यानी ये फाइनल आपके पास रिजल्ट आया इसका। तो स्टार्टिंग में 2 लिखने की जरूरत, 2 जीरोस लिखने की जरूरत नहीं है, 24390 और यूनिट इसका आपके पास सेंटीमीटर में ही आ गया। इसको हम शिफ्ट नहीं करेंगे। अब सेकंड हमने मालूम कर लेनी है इसकी। ये आपके पास जो है फर्स्ट वाली थी एम रेडियो की, अब सेकंड आप मालूम कर लेंगे एफएम रेडियो के लिए। तो इसको आप लैम्डा 2 बोल दें, या आपके पास हो जाएगा v2 अपॉन f2। तो आपने वैल्यूज इसकी पुट की, लैम्डा 2 इक्वल्स टू 3, v की वैल्यू फिक्स है 3 एक्सपोनेंट 10 डिवाइडेड बाय, और ये सेकंड आपको जो f2 फ्रीक्वेंसी की वैल्यू गिवन है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन एफएम रेडियो 91.9 एक्सपोनेंट 6 आपको गिवन है। तो आपने इसको डिवाइड किया 3 डिवाइडेड बाय 91.9, तो आपके पास इसका रिजल्ट आया 0.03264 और एक्सपोनेंट में आपके पास जो इसकी पावर है 10, ये माइनस हो जाएगी 6 से। 10 माइनस 6 हो गया ये। अब आपके पास फाइनल इसका रिजल्ट इस तरह कुछ बनेगा 0.03264 है और ये एक्सपोनेंट में आपके पास 4 बचा है। अब इसको पॉइंट को आप शिफ्ट कर दें 4 टाइम, 1 2 3 4, तो ये आपके पास रिजल्ट आएगा इसका 3 0 लिखने की जरूरत नहीं है, 326.44 सेंटीमीटर। तो ये आपका न्यूमेरिकल नंबर
3 जो है वो कंप्लीट हो गया। ओके सो व्यूअर्स, अब हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेते हैं, जो कि न्यूमेरिकल नंबर 12.4 है। इसको रीड करते हैं, फिर इसका डाटा बनाते हैं। Find the time period of a simple pendulum whose length is 144 सेंटीमीटर। तो लेंथ आपको सबसे पहले इसमें गिवन है 144 सेंटीमीटर। उससे पहले बोला आपको फाइंड द टाइम पीरियड। टाइम पीरियड को आप कैपिटल टी से शो करते हैं सिंपल पेंडुलम की। तो आप सॉल्यूशन में आ जाएंगे और सिंपल पेंडुलम के टाइम पीरियड का फॉर्मूला आपको मालूम है, t इक्वल्स टू 2 पाई अंडर रूट एल अपॉन जी। तो g की वैल्यू भी फिक्स है, जो कि आपको मालूम है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और पाई की वैल्यू भी आपको पता है कि कांस्टेंट है 3.14 के बराबर। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं। t इक्वल्स टू 2 एज इट इज रहा, पाई की वैल्यू आपके पास 3.14 है, और L अपॉन जी, L की वैल्यू आपके पास 144 सेंटीमीटर है। पहले इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे। तो इस 144 को आप डिवाइड कर देंगे 100 से, तो ये आपके पास इसका फाइनल रिजल्ट बनेगा 1.44 मीटर। ये आपके पास 1.44 मीटर में वैल्यू आ गई। तो आपने वो 1.44 यहाँ पर पुट किया, डिवाइडेड बाय जी की वैल्यू 9.8 जो कि फिक्स है, आपको मालूम है, वो यहाँ पे आपने पुट कर दिया। अब इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आपके पास t इक्वल्स टू 2 पाई, 2 को आपने 3.14 से मल्टीप्लाई करवा दिया, तो ये आपके पास 6.28 इसका रिजल्ट आया। देन अब आपने जो है वो ये वैल्यू थी 1.44, इसको आपने डिवाइड करवा दिया 9.8 से, तो आपके पास इसका रिजल्ट आया 0.1469 तो ये आपके पास इसका रिजल्ट आ गया। अब आपने इस टर्म का रूट लिया, ये 6.28 अगेन आपके पास एज इट इज आ गया। इस टर्म का आपने जो है वो 0.14 का रूट लिया, जो कि आपके पास बराबर आएगा 3.833 के। अब आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाया फाइनली, तो ये आपके पास इसका रिजल्ट आया 2.407 टाइम पीरियड है, जो कि ये सेकंड्स में इसका आपके पास यूनिट आ गया। तो ये बहुत ही इजी न्यूमेरिकल है और इम्पोर्टेंट भी है, तो इसको आप फोकस कीजिए।